वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जो है वो अभी जारी है। इस वक्त जो है वो मैं दावत दे रहा हूँ अपने स्टूडेंट अब्दुल रहमान वल्द मोहम्मद रियाज। अब्दुल रहमान अगर रेडी हैं तो आ जाएं बेटा। शाबाश। बुक मुझे जो है वो दे दें, टाइपिंग की दोनों बुक्स ही दे दें फ़िलहाल तो मुझे जो है। बेटा होम रो है आपकी भी, रेडी है टेस्ट के लिए। इससे पहले आपसे एक छोटा सा सवाल पूछ लूँ मैं। आप मुझे बताएं कि ड्रैग एंड ड्रॉप करना क्या होता है। सर वो किसी भी आइकन को एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करवाना, ड्रैग एंड ड्रॉप। किसी भी आइकन को एक जगह से दूसरी एक जगह से उठा के दूसरी जगह लेके जाना। खैर ये सही है। इसे ही जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप कहा जाता है। अगर आप रेडी हैं तो फिर आप अपने जो है वो चले जाएं पीसी पर और वहाँ जाके दिखाएं कि आपकी टाइपिंग क्या है, क्या इम्प्रूवमेंट आई है हफ्ते भर के अंदर आपकी टाइपिंग में। शाबाश। डेट मैं डाल देता हूँ। डेट अनफॉर्चुनेटली किसी भी बच्चे ने अपनी कॉपी पर नहीं लिखी होती, जबकि ये आपको लिखना चाहिए। 2021 आज दिन है सोमवार का। जी मैं बताता जाऊं कि आज 29 तारीख़ है, 11वां महीना है नवंबर का 2021 जो है वो चल रहा है। और आज जो है वो सोमवार का दिन है, पीर का दिन है, रोज़ सोमवार। अब्दुल रहमान शार्प बच्चा है। अब देखते हैं कि अब्दुल रहमान का क्या स्कोर आता है हमारे पास। यहाँ पर अब हमें अच्छा लिखने वाले भी और बुरा लिखने वाले दोनों बच्चे जो है वो हमारे सामने आ गए हैं पूरे बैच के। शाबाश अब्दुल रहमान, आप अच्छा काम कर रहे हो बेटा, वेरी गुड। अब्दुल रहमान के बाद बच्चा रेडी हो जाए नसीर रेडी हो जाए। जहाँ कहीं भी नसीर है कोशिश करेंगे अब वो जो है वो तवज्जो करे। अगला बच्चा जो है वो नसीर को मैं बुलाऊंगा। हाँ जी शाबाश शाबाश बेटा। जी अब्दुल रहमान रिज़ल्ट आया है बेटा 36। अच्छा जी, गलतियाँ कितनी की हैं आपने? 36। 7 गलतियाँ हैं, 7 मिस्टेक्स आपने ठीक की हैं और एक 60 ओह सॉरी 60 मिस्टेक हैं और 1 मिनट 56 सेकंड में। तभी बेटा इतनी लेट जो है ये कंप्लीट हुआ है और स्कोर भी जो है वो सारा जो है वो 36 तक आया है। लेकिन खैर ठीक है, वेल एंड गुड, शाबाश। अगले टेस्ट में देखते हैं अब आपकी बेस्ट परफॉर्मेंस हमारे पास आ चुकी है।